मुझे पार्टी आई है जोर वाली माँ। कोई बात नहीं ग्वेन, तुम ये उड़ते हुए भी कर सकती हो। माँ, मैं यहाँ नहीं करूँगी, लैंड कर ले। हम लैंड नहीं करेंगे, तुम इतनी बड़ी हो कि उड़ते हुए कर सकती हो। मैं इतनी टेंशन तो नहीं कर सकती, और ये ची है। ये ची नहीं है, हम पंछी हैं और हर पंछी ये ऊपर से ही करता है। नीचे से किसी ने मुझे देख लिया तो? कोई नीचे से नहीं देख रहा है, मैंने कह दिया है हम लैंड नहीं कर रहे हैं। जो करना है उड़ते हुए करो। पक्का कोई देख नहीं रहा है ना? ग्वेन मैलर्ड, जल्दी करो वरना तुम्हें छोड़कर चली जाएंगी। ठीक है